हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोग कैसे हैं? मैं भी ठीक हूँ। फ़िलहाल बहुत दिनों से वीडियो नहीं डाला था। आज वीडियो डालूँगा। क्या है कि मेरा फेस्टिवल था छठ पूजा के लिए, इसकी वजह से वीडियो नहीं डाल पा रहा था। और 4 दिन मैं बीमार भी था, तो इसकी वजह से लेट हो गया। तो नहीं टाइम ख़राब करते हुए चलते हैं नेक्स्ट अपनी वीडियो की तरफ। तो आज हम एक वीडियो शूट करेंगे एक स्पीकर के लिए, जो फ्यूजन प्रो है। उसको हमने फ्लिपकार्ट से परचेज किए थे, उसके लिए रहने वाले। तो वेलकम बैक टू माय चैनल। अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें एंड फॉलो करें। और हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आज हमारी एक वीडियो रहेगी इस स्पीकर के लिए, जिसको हमने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे। और हम इसका अनबॉक्सिंग कर लिए थे पहले। तो हम इनको स्पीकर को 1 हफ्ता चलाया हूँ और इसका आवाज़ आपको बताएंगे कैसा रहा 1 हफ्ते का। देखो वो आपको हम बताएंगे। इसको करते हैं, पहले बॉक्स से निकालेंगे फिर देखते हैं। ये देख सकते हैं, ये है का लोगो, फ्यूजन प्रो नाम है इस स्पीकर का। अब ये इसको साइड करते हैं तो इसमें से निकालेंगे। इसमें से अपना टाइप सी केबल भी मिल जाता है चार्ज करने के लिए, वायरलेस। तो इसको भी सेट करेंगे इसमें, और बाकी और कुछ नहीं है। इसका बॉडी रबर का है, तो थोड़ा सा मज़ा आता है। बॉडी अच्छा है और 1 हफ्ता मैंने चलाया यूज़ करके। इसका आवाज़ क्वालिटी बहुत अच्छा है। इसका प्राइस है अपना अराउंड 1300 की है। 1300 में मच बेटर है, अच्छा है। 1300 में ऑनलाइन परचेज किया था मैंने। 1 हफ्ता चलाया और इसका बेस्ट रिजल्ट है और आवाज़ क्वालिटी बहुत अच्छी है। कम प्राइस में, जिसको कम प्राइस की चाहिए होता है वो ये परचेज़ कर सकते हैं ऑनलाइन से। फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है। इसका लिंक मेरा वीडियो में रहेगा, आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। और मेरा वीडियो कोई कंपनी का प्रमोट करने के लिए नहीं है, बस मैं अपनी एक एक्सपीरियंस की वजह से बता रहा हूँ कि अच्छा है, खरीद सकते हैं। बहुत लोग कम प्राइस में ढूंढ रहे होते हैं, तो ये अच्छा है। तो इसमें अपना दे रखा है, यहाँ है आपका देख सकते हैं, यहाँ मेमोरी लगा सकते हैं, यहाँ पेन ड्राइव लगा सकते हैं या चार्ज कर सकते हैं, और ब्लूटूथ कनेक्टेड है अपना। यहाँ इससे अप डाउन हो सकते। और ये जो है दे रखे हैं, ये रबर है, रबर को उठा सकते हैं। इसको हम फ़ोन से कनेक्ट करेंगे और आपको आवाज़ दिखाएंगे कैसा लगता है। यहाँ से करेंगे ऑन, Power on. Bluetooth mode. Heatron Bluetooth speaker is connected. अब कनेक्ट हो गया है ब्लूटूथ। अब इसमें कुछ हम सॉन्ग चलाएंगे, देखेंगे कैसी आवाज़ है, आपको सुनाएंगे। आवाज़ आप देख सकते हैं इतना अच्छा है, आप ये ले सकते हैं। और इसमें बैटरी इमेज भी अच्छी है, इसमें बैटरी सॉन्ग भी अच्छा लगा सकते हैं। एक दिन आप अगर चार्ज करेंगे
2 घंटा चार्ज करेंगे तो आपको पूरा 1 दिन चल जाएगा, 1 से 1.5 दिन तक मिनिमम चल जाएगा कंटिन्यू यूज़ करेंगे तो। और आपको वीडियो अच्छा लगता है चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड फॉलो करें। थैंक यू।